हेलो फ्रेंड्स, गुरुटेक चैनल में आपका स्वागत है। और आप देख रहे हैं यहाँ पर बास ट्यूब मेरे पास है टेबल पे। और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें प्रॉब्लम ऐसा है दोस्तों कि ये ऑडियो नहीं दे रहा है, ऑडियो इसका बंद है। और सबसे पहले तो जब हम इसका वायर लगाते हैं यहाँ पर तो फ्यूज उड़ जाता है इसका। और सबसे पहले फ्यूज कभी डायरेक्ट करते तो वायर बहुत गर्म हो जाता है, इसका मतलब कुछ ना कुछ इसके अंदर शॉर्ट सर्किट हुआ है, इसके लिए ये बंद है। तो यहाँ पर देखो, ये इस तरह का बास ट्यूब है और मैं आपको यहाँ पर वायर लगा के दिखाता हूँ। देखिए आर्थिंग वाला वायर है यहाँ पर ग्राउंड का। और ये एक जंपर किया हुआ है, ये दोनों एक रिमोट और ये 12 वोल्ट, मतलब दोनों ये दोनों पॉइंट एक किए हैं। तो यहाँ पर मैं ग्राउंड लगाता हूँ और लाइव आपको दिखाता हूँ इसका प्रॉब्लम एक्चुअली क्या है। मैं थोड़ा टेम्पररी वायर में लगा देता हूँ यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर मैंने वायर लगाया ये। अभी मैं आपको वोल्टेज दे के दिखाता हूँ कि यहाँ पर वोल्टेज कितना शो हो रहा है। एक्चुअली वोल्टेज में 12 वोल्ट दे रहा हूँ ट्रांसफार्मर का, लेकिन यहाँ पर 12 वोल्ट नहीं आ रहा है। देखिए क्यों नहीं आता, तो वो भी रीज़न मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, तो ये देखिए मैंने अभी फिटिंग कर दिया है यहाँ पर वायर 12 वोल्ट का, जो मेरे ट्रांसफार्मर से आता है। ओके, तो अभी यहाँ पर मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ और चालू करने के बाद यहाँ पर वोल्टेज कितना आता है वो भी दिखाता हूँ, क्योंकि इसके अंदर कुछ ना कुछ शॉर्टिंग हुई है, इसीलिए ये प्रॉब्लम हो रहा है। अभी यहाँ पर सामने वाले ने फ्यूज डायरेक्ट किया है इसका, इसलिए वो फ्यूज भी निकाला है, देख सकते हैं यहाँ पर। और वोल्टेज देख सकते हैं कितना आ रहा है। अभी मैंने चालू नहीं किया, अभी दिखाता हूँ आपको। और देखिए यहाँ पर 7.5 वोल्टेज आ रहा है। देखिए 7.5 7 वोल्ट करीबन यहाँ पर शो कर रहा है। लेकिन देखिए ये वायर गर्म हो रही है यहाँ पर, मतलब 12 वोल्ट आधा वोल्ट यहाँ पर आ रहा है खाली, क्योंकि वायर बहुत गर्म हो रही है और उसके अंदर कुछ ना कुछ शॉर्टिंग हुई है। देखिए गर्म हो गई वायर। ओके, तो चलिए खोलने के बाद हमें पता चलेगा कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या हुआ है एक्चुअली। तो चलिए खोलते हैं। थोड़ा सा मैं स्किप करता हूँ स्क्रू खोलने तक। चलिए यहाँ पर खोल लेता हूँ। और ये खोला मैंने यहाँ पर। तो अभी देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या है इसके अंदर। ये देखिए ये अंदर ऊपर की वायर है वो। चलो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर खोलने से ही आगे आपको आंखों से दिखाई दे रहा है, यहाँ पर प्रिंट जली हुई है मॉसफेट पर, ये देख सकते हैं। ओके, ये मॉसफेट पर प्रिंट जल चुकी है। तो ये मॉसफेट पर प्रिंट क्यों जली है ये भी आपको मैं आगे वीडियो में दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा जूम भी करता हूँ। देखिए यहाँ पर कैसे जल चुकी है और कट हो चुकी है यहाँ पर। ये कट नहीं होती तो वो 7.5 वोल्ट भी नहीं आता, डायरेक्ट शॉर्ट दिखाता। लेकिन पूरा शॉर्ट नहीं दिखा रहा था, थोड़ा सा शॉर्ट दिखा रहा था और आधा वोल्ट उसमें जा रहा था। तो यहाँ पर हम कंटिन्यूटी पर लेंगे, क्योंकि ये मॉसफेट 100% शॉर्ट होगा, इसीलिए ये प्रॉब्लम आया है। तो देखिए यहाँ पर मैं कंटिन्यूटी पर मोड पर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर, और ये जो मॉसफेट है यहीं पर हम चेक करेंगे। ये देखिए थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा कैमरा में, थोड़ा सा एडजस्ट करता हूँ क्योंकि ट्यूबलाइट को बहुत उसमें रिफ्लेक्शन आता है। तो देखिए यहाँ पर शॉर्टिंग दिखा रहा है, तीनों पॉइंट शॉर्टिंग होगा शायद। ये देखो 2 पॉइंट तो अभी ऑलरेडी शॉर्टिंग है, तीसरा भी पॉइंट शॉर्टिंग है। और ये जो दूसरा है ये पॉइंट शॉर्टिंग नहीं है, ये ओके दिखा रहा है। ओके, तो हमें करना क्या है, देखिए इसमें इसमें ये 2 पेयर है। इसमें ये जो वाला मॉसफेट है, ये देखिए ये शॉर्टिंग बता रहा है। ये देखिए ये भी शॉर्टिंग बता रहा है। ओके, अभी ये वाला देखिए 817 है वो शायद। और ये वाला देखिए ये शॉर्टिंग नहीं है, यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है ये। तो ये शॉर्टिंग होने के कारण कभी कभी आवाज़ भी नहीं आएगा, ऑडियो निकलता नहीं इससे। तो ये वाला ओके है, ये नो प्रॉब्लम।
तो चलिए यहाँ पर मैं आपको ये दोनों हमें चेंज करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो छोटे मॉसफेट है ये कभी भी एक खराब हो जाता है तो एक चेंज करना नहीं है हमको। ओके, वो पेयर में होता है तो दोनों ही चेंज करना पड़ता है। तो एक कभी खराब हो गया तो एक नहीं चेंज करना, दोनों भी चेंज करना है आपको, ये सोच लो और समझ लो। तो चलिए यहाँ पर ये जो मॉसफेट है इसको मैं निकाल देता हूँ यहाँ पर ड्राई सोल्डरिंग करके, यहाँ से इसको निकालता हूँ। थोड़ा सा मैं वीडियो यहाँ पर स्किप भी करूँगा क्योंकि इसके अंदर ये जो होता है बहुत टाइम लगता है इसको बाहर निकालने के लिए। तो यहाँ पर तो आपको यहाँ पर ड्राई सोल्डरिंग होती है तो ये करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो मैं थोड़ा स्किप करता हूँ और ये ड्राई सोल्डरिंग निकालने के बाद ही आपको दिखा दूंगा। ओके, तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा, तो यहाँ पर ये धीरे धीरे निकल रहा हूँ मैं यहाँ से। ये देखिए, हमें दोनों भी यहाँ पर ये जो मॉसफेट है इनको निकालना है और तीसरा वो भी। ये देखिए मैंने यहाँ पर दोनों सोल्डरिंग जो ड्राई कर दिया है यहाँ पर, ये देखिए, और ये दोनों को भी निकाल देता हूँ बाहर और उसकी जगह नया लगाएंगे। होता क्या है ना कि ये पेयर में होता है तो ये प्रॉब्लम ऐसा है कि एक चेंज करने से ये प्रॉब्लम कभी कभी सॉल्व तो हो जाता है, लेकिन दूसरे या तीसरे दिन वापस ये रिटर्न आ जाता है, ये खराब होके रिटर्न आ जाता है। तो इसके लिए हमें दोनों के दोनों ही चेंज करना पड़ता है। इसीलिए मैं आपको बताया एक गया तो दोनों ही चेंज कर डालो। ओके, तो ये साइड में रखते हैं और ये वाला इधर 817 है, इसको भी निकालेंगे। एम्पलीफायर में ज़्यादातर ये बहुत हीट होने से ये प्रॉब्लम ज़्यादा आता है। ये देखिए ये शॉर्टिंग दिखा रहा है यहाँ पर, कभी कभी वो शॉर्टिंग की वजह से यहाँ पर कंटिन्यूटी आती है, इसीलिए मैंने वो निकालने के बाद भी आपको यहाँ पर दिखा दिया है कि ये भी इसको निकालना पड़ेगा। कभी कभी ये पेयर जो निकल देते हैं तो इसमें शॉर्टिंग नहीं दिखाई देती, लेकिन इसमें अभी भी शॉर्टिंग दिखाई दे रही है, इसीलिए हम इसको भी रिमूव करेंगे। इसकी जगह नया जो मॉसफेट है वो डालेंगे और ये सब नया डालने के बाद मैं आपको चालू करके भी दिखाऊंगा कि यह हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। ओके, तो ये जो सब मैं ज़्यादातर ज़्यादा दिखाने की कोशिश करता हूँ क्योंकि एकदम लाइव होता है तो समझ में आता है। ज़्यादा स्किप मैं करता नहीं क्योंकि स्किप जहाँ पर करता हूँ जहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं सीखने की। तो अभी देखिए यहाँ पर सोल्डरिंग निकालना है तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा स्किप करता रहता हूँ मैं क्योंकि टाइम बहुत जाता है उसके ये जो सोल्डरिंग निकालने में। ओके, तो चलिए यहाँ पर इसको भी निकाल लेते हैं बाहर। तो दोस्तों देखिए, ये देखो इतना टाइम इसमें लग रहा है। चलिए यहाँ पर मैंने उसको ट्राई कर दिया है और बाहर निकाल देता हूँ इसको। चलो ये यहाँ पर देखो ये है मॉसफेट, तो इसको साइड में करते हैं, अभी नया डालते हैं इसकी जगह पर। नंबर तो आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा। ओके, तो मैं एक बार आपको बाहर निकालने के बाद इसकी कंटिन्यूटी भी बता देता हूँ क्योंकि कभी कभी ये ओके होता है और पीसीबी शॉर्ट होती है इसके अंदर कोई। तो अभी तो ये ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, अभी तो यही शॉर्ट ही दिखा रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अभी चेक करके दिखा दिया आपको, यही पूरा शॉर्ट है, पीसीबी के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो चलो ये सब जो ये दो तीन जो पार्ट निकाले मैंने, इस ये जो पुराने निकाल के यहाँ पर नए डालेंगे और देखेंगे क्या रिजल्ट होता है। ओके, चलिए ये दोनों पेयर सबसे पहले डाल लेते हैं, उसको बिठा देते हैं। तो मेरे पास अभी अवेलेबल है तो वो डालेंगे वहाँ पर। सबसे पहले तो ये प्रिंट यहाँ पर ख़राब हो गई थी, जली हुई थी,
तो ये प्रिंट यहाँ पर अच्छी करनी पड़ेगी, इसको ओके करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम वो जो मॉस्फेट है वो डाल सकते हैं दोस्तों। ओके, तो ये थोड़ा सा स्क्रैच करके यहाँ पर जो प्रिंट जल गई थी उसको ओके करेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम ये मॉस्फेट डाल सकते हैं। देखिए ये टूट चुकी है ना, यहाँ पर बर्न हो गई थी। तो सबसे पहले तो इसको इस तरह से ओके करना है कि यहाँ पर थोड़ा जंपर भी हमें लगाना पड़ेगा, क्योंकि ओनली शोल्डर पे नहीं चलेगा। तो थोड़ा सा मैं वायर लेता हूँ और उसके अंदर डाल देता हूँ, क्योंकि ओनली शोल्डर करते हैं ना, कभी कभी गर्म हो जाता है मॉसफेट वगैरह, तो हीट होके शोल्डर निकल सकता है। तो उसके लिए हमें इसके अंदर एक जंपर वायर डालना पड़ेगा। तो ऐसे तो वैसे इसको स्क्रैच करेंगे ना तो अच्छी तरह से वो बैठ जाएगी। तो यहाँ पर थोड़ा शॉर्टनिंग भी मैं कर लेता हूँ। देखो इस तरह से उसको जंपर करके ये जो ट्रक जल गया था उसको ओके कर देंगे। दोस्तों मेरे चैनल पर आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक की रिपेयरिंग के वीडियो मिलेंगे, और मेरा जो समझाने का तरीका है बहुत बारीकी से मैं समझाता हूँ, ना कि मैं मुझे जो बोलने को बहुत ज़्यादा लगता है, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा समझाने की कोशिश करता हूँ जो सामने वाला होता है, जो नए टेक्नीशियन होते हैं उनके लिए। ओके, तो बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे। वीडियो कभी अच्छे लगते हैं तो ज़रूर उसको लाइक करना, शेयर करना, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना। ओके, तो यहाँ पर देखो ये जो मॉस्फेट है यहाँ पर अभी मैं चेक कर लेता हूँ कि कोई शॉर्टिंग तो है नहीं इसमें। ये देखो कोई शॉर्टिंग इसके अंदर अभी नहीं है, तो अभी हम बिंदास ये मॉस्फेट लगा सकते हैं, क्योंकि मॉस्फेट लगाने से ये चेक करना होता है कि उसके अंदर कोई शॉर्ट सर्किट है या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका नंबर, ये नंबर भी मैं आपको स्क्रीन पर दे दूंगा, कौन सा नंबर है। कभी आपको इस पे नहीं दिखाई दे रहा होगा तो मैं डिस्प्ले करूंगा। ओके, थोड़ा सा इसको पेस्ट लगाना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि पेस्ट लगाने से क्या होता है, जो मॉस्फेट हीट होता है ना उससे ये जो हीटसिंक होती है उससे एकदम कनेक्ट होती है, और ज़्यादा हीटिंग नहीं होती, और इसका जो चलने का टाइम है वो बढ़ जाता है, मतलब जल्दी ख़राब नहीं होता। ओके, तो चलो दोनों भी मैं यहाँ पर पहले लगा देता हूँ, उसके बाद सोल्डरिंग करता हूँ। तो चलिए दूसरे को भी पेस्ट लगाता हूँ, और उसको भी लगा के फिर दोनों साथ साथ में सोल्डरिंग करेंगे। देखो इसको पेस्ट लगाते लगाते वो दूसरा भी नीचे गिर गया गिर गया, क्योंकि उसको सोल्डरिंग नहीं किया था। तो चलिए कोई बात नहीं, दोनों साथ में सोल्डरिंग करेंगे, उसको भी लगा देंगे। तो ऐसा होता है देखो दोस्तों, ये देखो नीचे गिर गया। तो चलो इसको लगा के सोल्डरिंग करेंगे। ओके, ये देखो इस तरह से। और इस तरह से फिटिंग करेंगे ना, कोई टेंशन होगा नहीं। ओके, सोल्डरिंग करते समय यहाँ पर जो प्रिंट है बहुत डिजिटल वाली प्रिंट है, बहुत ही नज़दीक वाले, एकदम बाल जैसा इसके अंदर अंतर है। तो सोल्डरिंग करते समय एकदम बारीकी से सोल्डरिंग करना, कहीं ये टच होता हो जाता है तो हमारा मॉसफेट डालने से फेल हो जाएगा। तो इसके लिए बहुत सारे देखना पड़ेगा। देखिए मैं अभी यहाँ पर सोल्डरिंग कर रहा था, ये चिपक गया देखो तुरंत, वो देखना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा भी चिपकता है तो मॉसफेट फेल हो सकता है। ये देखो मैं अभी इसको ड्राई कर लेता हूँ सबसे पहले। तो ये हो चुका है, यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से उसको ड्राई करके सोल्डरिंग कर दिया है। अभी ये जो ज़्यादा पॉइंट है कट कर देता हूँ यहाँ पर, दिन दोनों के। ओके, अब ये
ओके, नो प्रॉब्लम। और इसका जो ऊपर का हीटसिंग है इसको भी लगा देता हूँ। ओके, कभी वीडियो ज़्यादा स्किप नहीं करते, वीडियो तो लंबा हो जाता है दोस्तों, लेकिन उसमें क्या होता है कि स्किप कर देंगे तो आपको समझ में नहीं आता कहाँ पर क्या करना है, और बहुत बारीकी से नहीं समझ पाते। इसीलिए मैं थोड़ा सा वीडियो लंबा भी हो गया तो चलेगा, लेकिन आपको समझना होना चाहिए, इसीलिए मैं ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लंबा भी हो गया तो मैं थोड़ा सा एडजस्ट करता हूँ, कि कोशिश भी करता हूँ कि ज़्यादा लंबा वीडियो ना हो जाए। तो चलिए, यहाँ पर जितना है उतना ठीक है। तो यहाँ पर ये अभी जो हमारा दूसरा मॉस्फेट शॉर्टिंग था, ये उसकी जगह पर ये दूसरा लगा रहा हूँ। तो इसका नंबर भी आपको डिस्प्ले पे दिख रहा होगा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कौन सा नंबर था ये। ओके, तो यहाँ पर इसको पेस्ट, हीटिंग पेस्ट बोलते हैं, ये पेस्ट का नाम है हीटिंग पेस्ट। और और दूसरा कुछ नाम आपको मालूम होगा तो वो भी मुझे बताइएगा, क्या नाम है ये पेस्ट का, जिसके लिए हम यहाँ पर बहुत सारे इसके अंदर लगाते, प्रोसेसर को भी लगाते हैं या मॉसफेट पे लगाते हैं, आईसी पर लगाते हैं, और इसके लगाने से बहुत सारे फायदे भी है। ओके, ज़्यादातर जो भी इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स गर्म होते हैं ना दोस्तों, उसमें ये लग जाता है हीटिंग पेस्ट। जहाँ पर हीट सिंक होती है उसमें पेस्ट जरूर होना चाहिए, क्योंकि उससे मजबूती और जो चिपकता है ना वो, तो उससे सिंक कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है इसमें, तो इसके लिए लगाना ज़रूरी है। ओके, तो इसको कर देता हूँ, उसके बाद सोल्डर करता हूँ मैं। तो ये हो गया, अब यहाँ पर सोल्डरिंग करेंगे। ये बहुत टाइम पास नहीं करेगा ये बड़ा बड़ा है ना यहाँ पर, तो जल्दी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर वो दोनों को बैठाने में बहुत टाइम लगा हमें, तो इसको थोड़ा सा टाइम कम लगता है। सैलरी भी बहुत अलग अलग है, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं। बहुत सारे एम्पलीफायर जो आते हैं अलग अलग टाइप के आते हैं, प्रॉब्लम भी अलग अलग टाइप के आते हैं, तो कैसे उसके प्रॉब्लम खोजते हैं उसे देखने के लिए आपको चैनल पर वीडियो, बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। कभी आपको जो भी प्रॉब्लम आता है एम्पलीफायर या ये बास ट्यूब में, तो आप मुझे पूछ भी सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ज़रूर पूछिएगा। कुछ प्रॉब्लम आता है तो मैं कोशिश करूँगा आपको जवाब देने की। कभी आपको नहीं समझ में आ रहा है कि तो प्रॉब्लम क्या है और प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, तो उसके बारे में भी आप पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए, यहाँ पर मैं थोड़ा सा ये जो किट है इसको थोड़ा सा क्लीन करता हूँ, बहुत काला हो चुका है यहाँ पर सोल्डिंग करते करते, तो थिनर से इसको क्लीन कर देंगे। देखिए एकदम नया जैसा दिखने लगा। ऐसा लगना नहीं चाहिए कि कोई किसी ने काम किया था यार, ऐसा लगना नहीं चाहिए, एकदम कंप्लीट होना चाहिए काम। ओके, तो चलिए यहाँ पर क्लीन हो चुका है, अभी हम टेस्टिंग करते हैं इसकी। तो 100% तो हमारा कहना है कि ये ओके हो गया है, लेकिन पता नहीं, अभी चेक करेंगे तो ही समझ में आएगा। चलिए चेक करते हैं जल्दी से कि हमारा ये ओके होता है कि नहीं। मेरे हिसाब से तो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी जब हम इसको करंट देंगे, 12 वोल्ट देंगे और ऑडियो लगाएंगे तो ही पता चलेगा। देखिए यहाँ पर अभी जो पहले शॉर्ट दिखा रहा था, बिल्कुल शॉर्ट नहीं दिखा रहा है यहाँ पर कोई भी। देखिए ये भी ओके हो चुका है। अभी अभी मेरे हिसाब से तो शॉर्टिंग नहीं है, तो ये चालू ही होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। तो मैं अभी ऑन करने जा रहा हूँ, देखिए इसका ऑडियो निकलता है कि नहीं। देखिए मैंने ऑन किया, ये बिल्कुल ओके हो चुका है। ये देखिए यहाँ पर ऑन किया, बिल्कुल आवाज़ आ रही है आपको। तो ये देखिए मैं यहाँ पर मोड भी है ज़्यादा आवाज़ आने के लिए, और ये ओनली बेस आएगा। यहाँ पर ये अपर कर दिया तो ओनली बेस आएगा, तो खाली फर फर करेगा ये।
यहाँ पर लाइट भी आ चुका है। ये देखिए पहले ये लाइट भी एकदम डिम लग रहा था, कम लग रहा था, अभी फिक्स लग रहा है। ओके, तो ये कंप्लीट ओके हो चुका है। अभी इसको मैं फिटिंग कर देता हूँ। ओके दोस्तों, कभी ये वीडियो आपको अच्छा लगता तो ज़रूर लाइक करना, मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगता तो ज़रूर लाइक करना। ओके, और शेयर ज़रूर करना हमारे जैसे भाइयों को। कभी ऐसे प्रॉब्लम आते हैं तो उनको ये देख के वो सॉल्व कर सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम होता है जब ये ऑडियो नहीं देता तो। ओके, ज़रूर शेयर करना, और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना, और बेल आइकॉन को ऑन करके रखना, जबकि मैंने जब नया वीडियो डाला तो आपको मिल सके। ओके, ये देखिए मैं अभी ऑन किया है, ये देखिए वाइब्रेशन हो रहा है इसका। ओके, देखो कितना वाइब्रेट हो रहा है वो बेस। चलो मिलते हैं ऐसा ही कुछ टॉपिक लेकर, ऐसा ही कुछ वीडियो लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद। आपने पूरा वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।